बेटा जल्दी से खा ले, तुम्हें स्कूल भी जाना है। ओ तो चुटकी बिरयानी खा रहा है, अभी दिखाता हूँ। ये ले गिर गया, भागो भागो। अरे ये चप्पल किसने फेंका? ये मुखिया का लड़की बड़ा ही बदतमीज है। अरे पागल लड़की, मैंने तेरा क्या बिगाड़ा? तूने मेरी खाना बर्बाद कर दिया। मम्मी, ओ मम्मी कहाँ पे हो? लगता है ये चुटकी है। अरे इस लड़की को हो क्या गया है? मम्मी, अरे मेरे प्यारी परी क्या हुआ? देखो ना मम्मी, मैं दादी के साथ बिरयानी खा रहा था, लेकिन मुखिया का लड़की चप्पल फेंक के सब खराब कर दिया। मैं लूट गया मम्मी। अरे मेरी चांद का टुकड़ा, मैं तुझे 10 रुपया देता हूँ, जाके दुकान में पेट भर के ठूस ले। और हाँ, गरीब लोगों से दूरी रहना। जिसने भी इस कैंडी को बनाया है, अगर वो मिल जाए तो अपनी बेटी का शादी उससे करवा दूंगा। अरे दोस्तों, वीडियो को लाइक कर देना।